हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नई वीडियो में। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा सर्दी खांसी और फीवर की जो समस्या होती है या फिर बदन दर्द की जो समस्या होती है उसके बारे में। तो आप इस वीडियो को जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे दो तरह की मेडिसिन आप देख पा रहे होंगे। पहला है ट्राइकोल्ड एक्स्ट्रा और दूसरा है एजिकेम 500। ये जो दोनों मेडिसिन है इसका इस्तेमाल आपको करना है। तो आइए जानते हैं कि ये कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके अंदर कौन कौन सी मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया इसके बारे में और इसका इस्तेमाल कैसे करना है इसके बारे में। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे इस ट्राइकोल्ड एक्स्ट्रा टैबलेट के बारे में। तो ये इम्बायोटिक फार्मा की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है और इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर पैरासीटामोल, क्लोरफिनालमिन, फिनाइल एफ्रिन और कैफीन का इस्तेमाल किया गया है। इसके प्राइस की बात करें तो 6 टैबलेट की एमआरपी जो है वो 30 रुपीज़ है और इस प्रकार की स्ट्रिप यहाँ पे मिलती है आपको। इसके अंदर मॉलिक्यूल की मात्रा की बात करें तो पैरासीटामोल 500 mg, क्लोरफिनालमिन इसके अंदर 2 mg और फिनाइल एफ्रिन 5 mg का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसमें कैफीन 30 mg का इस्तेमाल किया गया है। तो फ्रेंड्स, अब आइए बात करते हैं एजिकेम 500 टैबलेट के बारे में। तो ये अल्केम की बनाई हुई एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है और इसकी प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो इसकी प्राइस जो है वो 70 रुपीज़ है पर 3 टैबलेट की, यानी कि 1 स्ट्रिप में आपको 3 टैबलेट्स मिलते हैं। मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, लेकिन ये कॉम्बी पैक है तो यहाँ पे आपको देखिए इस प्रकार से यहाँ से 1 स्ट्रिप मानी जाती है। तो 3 टैबलेट की एमआरपी जो है वो 70 रुपीज़ है। तो इस प्रकार से आपको इस टैबलेट को लेना है। यहाँ पे बात करें तो ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। एजिथ्रोमाइसिन जो है वो ईएनटी के लिए बहुत ही बढ़िया एंटीबायोटिक जो है वो मानी जाती है। यहाँ पे अगर हम बात करें इसके अंदर के मॉलिक्यूल की तो इसके अंदर एजिथ्रोमाइसिन 500 mg का इस्तेमाल किया गया है। तो इस प्रकार से आप इन दोनों टैबलेट्स को आपको लेना है अगर आपको सर्दी खांसी जुकाम और बदन दर्द जैसी समस्या रहती है तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इसको लेना कैसे है। तो ट्राइकोल्ड एक्स्ट्रा टैबलेट जो है इसको आपको सुबह शाम लेना है और ये एडल्ट के लिए सिर्फ है। और यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर आपको पैरासीटामोल से किसी भी तरह की एलर्जी रहती है तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल न करें, क्योंकि इसमें पैरासीटामोल मिलाया गया है। और ये जो टैबलेट है एजिकेम, इसको आपको रात में 1 टैबलेट रोजाना लेना है, खाना खाने से 1 घंटा पहले। एक बार आप अपने डॉक्टर की भी सलाह जरूर ले लें इस टैबलेट के बारे में। क्यों तो फ्रेंड्स, अगर आपको इस तरह की सर्दी खांसी और बदन दर्द जैसी समस्या रहती है तो आप इन दोनों टैबलेट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।